चैलेंज करो हेलीकॉप्टर के अंदर। तो आज की इस वीडियो के अंदर हमारे पास है हेलीकॉप्टर। बता दूं, अगर एक बार तुम लोग एंटर कर गए तो 24 घंटे तक मैं बाहर नहीं आने दूंगा। पहले बता दे रहा हूँ। बिल्कुल भी नहीं, नहीं बिल्कुल भी नहीं। एक बार अंदर चले गए तो बाहर नहीं आएंगे। आप भी चलेगा चलेगा। ऑलराइट गाइस, तो यार इन तीनों ने तो छोड़ दिया है। अब बस कुछ नीचे पड़ जाए, यहाँ से कंबल दे दे और खाने के लिए दे दे। बाहर रहने देते, चलो फिर छोड़ दो। राहुल भाई सॉरी, गलती हो गई। दे दे भाई, क्या इतनी मेहनत की हमने और 5:40 हो गए और सर्दी बहुत भयंकर।